आज 28 अप्रैल 2019 को जन्मे अमोघ के जन्मदिन पर मैं कुछ ये कविता है सभी जो है उस दिन जन्मे और आगे भी जन्मे उन भक्तों के लिए ध्यान रखते हुए समर्पित करता हूँ। वैसे तो मुख्य तौर पर ये मेरे प्यारे भक्त अमोघ के जन्मदिन पर मुबारक ये दुआ देते हुए इस अंदाज में इस नई जिंदगी की पैदाइश को जो कई साल हो गए दर्शाती हुई इस कविता में कुछ यूँ अर्ज करता हूँ कि जन्मों जन्मों के दो प्यार के मिलन से पैदाइश बनता एक फूल, खबर होते ही खुशियाँ खिल उठती चारों ओर हर दिले आंगन झूल, 9 महीने इंतजार होता हर एक एक पल, पालते उसे दे सारी खुशियाँ जो कर रहा आराम अंदर कोख असल, आ जाता एक दिन वो भी वक्त पता नहीं कब होगा वो पहर, बेसब्री से इंतजार है उस लम्हे का और गुजरने को तैयार औरत खूबसूरत कहर, तब होती अंदर बाहर जैदो जहद संग चलती जिंदगी जो रजमाइश, नई जिंदगी को लड़ते लड़ते दोनों जहां फिर एक आखिर जोर से होती पूरी ख्वाहिश, दोनों ही खो देते होश को और फिर जागते ले जिंदगी नई, खुशी का आलम चारों ओर दिखता मिलती है जिंदगी दो जहां नई, दोनों का पुराने से हुआ नया जन्म और नई नई मुलाकात फिर, सब देखते कह प्यार जता और शुरू होती मुलाकात रोज फिर, अब वो नई जिंदगी बन जाती सबकी चहक खिलखिलाती चाहत, उसे ही लेकर करते बातें हैं सब खेलते खिलाते हेके बहाने पा राहत, आ जाता यूं एक दिन फिर वही जिस दिन पैदा हुई ये नई जिंदगी, मनाते उसे ले एक दूजे खुशियां कह मुबारक दे दुआएं उस नाम जिंदगी, इसके बाद दुआओं का चलता नए और नए मुबारकां सिलसिला, साल दर साल खिलता जाता फूल ए नई रंगत संगत दे शिकवा गिला, यों आज के पैदा खिले उस फूल को दे रहा मैं भी अपनी ये दुआ, खिलते रहो और हर लम्हे को जी मुबारक हो बेटा अमोघ सबकी पा दुआ, हैप्पी बर्थडे टू यू अमोघ, और अमोघ की मम्मी प्यारी सोनिका चंगू को भी आशीर्वाद, और अमोघ के पापा प्रियांक बंसल को भी बहुत बहुत आशीर्वाद। इस आशीर्वाद के साथ शुभकामना देते हुए जय सत्यम सिद्धायन बेटा अमोघ, खुश रहो शांति रखो और पढ़ो लिखो खूब खेलो खूब खुश रहो, जय सत्यम सिद्धायन।